ये लापरवाही का मामला अगर आप देखेंगे, ये प्राथमिक विद्यालय लोहरा, विकासखंड मेजा, जनपद प्रयागराज का है। आप देखिए, टाइम बताओ, टाइम बताओ। 2 बजे में 2 मिनट बाकी है। 2 बज रहा है और आप देख सकते हैं ये 3-4 साल का ये बच्चा, ये लापरवाही की जीती जागती मिसाल आपके सामने है। का नाम बता। शिवपाल, तो तू यहाँ कैसे? आप देखिए कि ताला लगा हुआ है, चला गए हैं। और विद्यालय प्रशासन, अध्यापक, यहाँ पे कार्य कर रहे जो अन्य कर्मचारी हैं, उनकी लापरवाही का इतना ज्वलंत उदाहरण आप देख सकते हैं कि एक छोटा सा 3-4 साल का बच्चा, अबोध बालक, निर्दोष बालक, खूब रोवत रहा तो हम उधर से लखा, ये किस तरह फंसा हुआ है। दोनों तरफ से ताला लगा हुआ है, छरे देत रहा, हाय बोबा हो, हाय बोबा हो। फिर हम वहां से ये इस तरह के